एक बार इवान, अमाया और जूरी अपने घर के आंगन में खेल रहे थे। मौसम बहुत ही अच्छा था। सब दौड़ भाग कर हंस रहे थे कि अचानक जूरी को हिचकियां आने लगी। अमाया हंस पड़ी। अरे जूरी, तू तो मेंढक जैसी आवाजें निकाल रही है। इवान ने भी मजाक किया। लगता है किसी ने तुझे याद किया है। जूरी ने आंखें बड़ी बड़ी करके कहा, सच में? कौन याद कर रहा है मुझे? अमाया बोली, कहानी तो यही है कि जब हिचकी आती है तो कोई हमें याद करता है। जूरी मुस्कुराई, लेकिन हिचकी रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। इवान थोड़ा बड़ा था और साइंस में होशियार भी। उसने कहा, जूरी, असली वजह मैं बताता हूँ। हिचकी तब आती है जब हमारे पेट और छाती के बीच में जो डायफ्राम नाम की मांसपेशी होती है ना, वह अचानक सिकुड़ जाती है। जूरी ने हैरान होकर पूछा, क्या? इवान हंसते हुए बोला, डायफ्राम। सोचो, जैसे तुम्हारे पेट में एक बड़ा गुब्बारा है। वह गुब्बारा हवा को अंदर और बाहर करने में मदद करता है। जब वह अचानक झटके से हिलता है तो हमारी सांस की नली बंद हो जाती है और हिचकी जैसी आवाज निकलती है। अमाया बोली, मतलब हिचकी का असली कारण कोई याद नहीं करता, बल्कि ये हमारी बॉडी की मस्ती है। बिल्कुल, इवान ने सिर हिलाया। जूरी अब परेशान होने लगी थी, लेकिन ये हिचकी रुक क्यों नहीं रही? इवान ने शरारत से कहा, चलो हिचकी भगाने का खेल खेलते हैं। सबसे पहले गहरी सांस लो और अपनी सांस रोक कर देखो। जूरी ने मुंह फुलाकर सांस रोकी। अमाया गिनने लगी, 1, 2, 3, 5, 10। इतने में जूरी का चेहरा लाल हो गया और उसने सांस छोड़ी, लेकिन हिचकी अभी भी थी। अब अमाया बोली, चलो ठंडा पानी पीकर देखते हैं। जूरी ने ग्लास उठाया और पानी गटक गई। हिचकी थोड़ी धीमी हुई, लेकिन बंद नहीं। फिर इवान ने कहा, एक आखिरी तरीका है ध्यान भटकाना। चलो हम सब मिलकर अचानक से गाना गाएं। तीनों भाई बहन जोर जोर से गाना गाने लगे। एक मोटा हाथी घूमने चला, मकड़ी के जाल में जाके वो फंसा। और जैसे ही गाना खत्म हुआ, जूरी ने ध्यान दिया, हिचकी सच में गायब। जूरी ने ताली बजाई। वाह, हिचकी का राज तो बड़ा मजेदार निकला। असली वजह हमारे डायफ्राम की मस्ती थी। अमाया हंसते हुए बोली, तो अगली बार जब भी हिचकी आए, हमें डरना नहीं है, बस समझना है कि हमारी बॉडी खेल रही है। इवान ने समझाया। हाँ, और याद रखना, जल्दी जल्दी खाने से या बहुत हंसने कूदने से भी हिचकी आ सकती है। इसलिए धीरे धीरे खाना और पानी पीना अच्छा होता है। जूरी ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है भैया, लेकिन जब भी हिचकी आएगी मैं गाना जरूर गाऊंगी। तीनों भाई बहन फिर से हंसने लगे और खेलने लगे। अगर ये कहानी आपको पसंद आई तो जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Jungle Tales for Kids